सरिता सिसोदिया। सर जितनी जल्दी हो सके पुलिस भर्ती करवाओ, अदर जो नौकरियां है वो भी करवाओ, क्योंकि लड़कों की जब नौकरी होगी, हमारे माँ बाप भी यही चाहते हैं कि हमारी बेटी खुश रहे और अच्छा नौकरी वाला लड़का मिले। अगर लड़कों को नौकरी नहीं मिलेगी तो हमारी शादी के खेती वाले से होगी, और हम इतने पढ़े लिखे हैं, अब खेती में हम काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमने शुरू से काम नहीं किया है, तब खेती में कैसे काम करेंगे। अगर नौकरी होगी तभी तो आगे